Dear students, we are going to study the vibrations problem. And in this case, we have already derived this equation, which is actually an eigenvalue equation. So we will start with where we have finished in the previous lecture. उसमें मैंने already problem को derive किया था. So I had shown कि हमने पहले एक so what we did actually in this scenario actually was it was simple. मैंने पहले क्या किया So what I actually did, मैंने पहले दो जो हमारा टू डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम था जिसमें दो मासेस और तीन स्प्रिंग्स थे, मैंने उनका स्टिफनेस सेम लिया, उनका मास सेम लिया, फिर उनकी गवर्निंग डिफरेंशियल इक्वेशन डेवलप की, फिर उसको मैट्रिक्स फॉर्म में लिखा और फिर एक सोल्यूशन हार्मोनिक अज्यूम किया. जब हार्मोनिक सोल्यूशन अज्यूम किया तो उसकी वजह से जो हमारी प्रॉब्लम है वो हमें बन गई आइगन वैल्यू प्रॉब्लम. आइगन वैल्यू प्रॉब्लम क्या होगी, जिसमें होता है फॉर एग्जाम्पल ये यहाँ पे मैंने दिखाया ना, this is why is it black, so this is k minus, so isme kya tha, this is k minus lambda I x equal to 0. So this is a this jahan pe point rahe yahan pe dikhta nahi hai, I don't know why it is not so clear. Yeah, so because I have given this lecture after long time, so let's start. So maine kya kaha ki आइगन वैल्यू प्रॉब्लम इज द वन जिसको हम इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, k माइनस लैम्डा आई इनटू x इक्वल टू 0. तो दिस इज अगर हम k को मल्टीप्लाई करेंगे x के साथ और लैम्डा आई को x के साथ, तो दिस विल बिकम k x इक्वल टू लैम्डा आई x. तो x इसमें कॉमन है, x क्या है, x इज ए एम्पलीट्यूड वैक्टर है ना, इट्स अ वैक्टर स्पेस एक्चुअली. जो x है ये है x1 और x2, जो एम्पलीट्यूड होता है वाइब्रेशन का. अब एम्पलीट्यूड है या बेसिकली जब मैंने इसमें सॉल्यूशन अज्यूम किया था x1 cos omega 1t एंड x2 cos omega t, तो वो मैंने सॉल्यूशन अज्यूम किया हार्मोनिक दो मासेस के लिए जो हमारे इसमें होते हैं स्प्रिंग मास सिस्टम में, तो यहाँ पे वो आइगन वैल्यू प्रॉब्लम बन गई. इसमें k क्या है, दीज आर ऑल मैट्रिसेस, k इज अ मैट्रिक्स, i इज एन आइडेंटिटी मैट्रिक्स. आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गई जिसमें 1 0 और 0 1 होंगे, जिसमें डायगोनल एलिमेंट्स आर 1 एंड अदर एलिमेंट्स आर 0. तो इसको I इसलिए यहाँ पे लगाना पड़ा बिकॉज सो दैट टू मेक इट कंसिस्टेंट है ना, x इज अ वेक्टर, x इज अ कॉलम वेक्टर, कॉलम मैट्रिक्स, x इज गिवन बाय x1 एंड x2. तो मैंने लिखा है यहाँ पे सी लैम्डा इज m ओमेगा स्क्वायर, जो पिछली बार हमने इसको देखा था कि ये कैसे आया m ओमेगा स्क्वायर. सो I इज I यहाँ पे है, ये देखो I इज आइडेंटिटी मैट्रिक्स एंड x इज x1 एंड x2. So which are actually the amplitude, this is called amplitude matrix. These are two vectors that are associated with the masses m1 and m2. है ना? तो इसको मैं लिख सकता हूँ k minus lambda I x equal to 0. So this is the इसको अगर हम खोल के लिखेंगे ना, मतलब खोल के मतलब ये बनेगा है ना, 2k यहाँ पे आ गया था 2k minus m omega square minus k 2k minus m omega square x1 x2 equal to 0. So this is the eigenvalue problem. So in order to find omega, for example, in this case, omega is still unknown. Omega has to be found in terms of material or this system properties. System properties, okay, mass m, k, you know, these are system properties. Stiffness, mass, or damping. Damping to hai hi nahi isme. So we avoid that. So, ab is equation ka solution dhoondne ke liye aap kya karoge? This is a matrix equation. So see, basically, if you have a simple knowledge of matrices, in that case, if the solution, in order to find the solution for this, we must put the determinant of this matrix equal to 0. ये मैं आपको बता दूंगा, why is it so? So this is a question to you. Why should the determinant be put equal to 0 so that this this matrix or this matrix equation जो यहाँ पे है ना, equation 2, it should have a consistent solution or it should have a non-trivial solution. एक्चुअली हम नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन बोलते हैं, ट्रिवियल सॉल्यूशन हो गया व्हेन x1 इक्वल टू x2 इक्वल टू 0, वो हमारे काम का नहीं है ना. तो x1 x2
equal to 0 is one of the solutions of this equation. X1 equal to 0, X2 equal to 0. But that does not give any information about this system. So, but if there exists another solution aside from 0, aside from X1 equal to 0 and X2 equal to 0, then the determinant of this matrix should be equal to 0. So this is a question to you. Why? Why is it so? So it is actually, it's from the elementary matrices, from the elementary knowledge of matrices, it should be well known. Why determinant 0 hona chahiye for the solution to exist. Agar aapke paas do equations, actually this matrix equation jo yahan pe na, these are two equations. ये दो इक्वेशन है, इसका मतलब एक्चुअली फिजिकली हो गया कि ये जो दो इक्वेशन है x1 और x2 में, तो इनको अगर सोल्यूशन होगा ना असाइड फ्रॉम जीरो, तो जो कोफिशिएंट मैट्रिक्स है, कोफिशिएंट मैट्रिक्स जो ये है, ये है कोफिशिएंट मैट्रिक्स, इट्स डिटरमिनेंट शुड बी इक्वल टू जीरो. सो आई वॉन्ट यू टू सी वाई दिस इज सो. दिस इज वेरी इजी. इफ यू सी कि हम मैट्रिक्स में, मैट्रिसेस में कैसे सोल्यूशन ढूंढते हैं, वहां से आपको पता चल जाएगा. सो जस्ट go through elementary matrices, या मैं बता दूंगा अगले लेक्चर में why the determinant should be zero, but it's quite well known. In order to find the solution of two equations which have a zero zero solution होगा, which have a zero zero as solution, in order to have a non-trivial solution, its determinant should be equal to zero. तो वही मैंने लिख दिया zero zero, मतलब ये ना. तो ये मतलब तो दिस शुड बी जीरो जीरो, नीचे गया तो दिस शुड बी इक्वल टू जीरो, दिस शुड बी इक्वल टू जीरो. जो डिटरमिनेंट है, डिटरमिनेंट पता है ना, अगर एक मैट्रिक्स होगा उसका डिटरमिनेंट किसके बराबर होगा. फॉर एग्जाम्पल मैट्रिक्स एक है ए बी सी, यानी यहाँ पे ए बी सी डी, तो अगर वो जीरो के बराबर होगा उसका डिटरमिनेंट, उसका मतलब हो गया ए बी माइनस बी सी शुड बी इक्वल टू जीरो. सिंपल. Let's see. तो अगर अब इसका determinant zero है, तो we will see whether the solution aside from x1 equal to zero and x2 equal to zero exists, which will have a physical meaning. Let's see whether that exists. तो अगर ये zero के बराबर हो गया ये determinant, तो इसका मतलब हो गया 2k minus m omega square into 2k minus m omega square, that should be 2k minus m omega square whole square minus minus k into minus k, that should be प्लस के स्क्वायर. सो दैट विल बी माइनस, यहाँ पे मैंने गलती से लिखा है पहले प्लस, बट इट शुड बी माइनस प्लस के स्क्वायर. ठीक है ना, तो बट ये ठीक है, इक्वेशन इज राइट. यू नो हाउ टू फाइंड द डिटरमिनेंट ऑफ मैट्रिक्स दैट हैज फोर एलिमेंट्स. ठीक है ना, चार एलिमेंट है ना. सो इट मीन्स 2k minus m omega square whole square should be equal to k square. This means 2k minus m omega square should be equal to k. So this will give you two solutions. इसमें दो सोल्यूशन आ जाए. मैंने यहाँ पे मॉड्यूलस इसलिए लिखा है बिकॉज ये जब स्क्वायर होता है ना किसी के बराबर, तो उसका नेगेटिव भी उसके बराबर होगा ना, तो दैट्स व्हाई यहाँ पे मॉड्यूलस में लिखा है. इट मींस इट विल हैव टू सीक्वेंस. तो यहाँ पे आएगा 2k minus m omega square equal to k and 2k minus m omega square equal to minus k, which means omega square should be k by m, और दो आएंगे ओमेगा स्क्वायर में ही दो आएंगे, ये नहीं. एक्चुअली सी दिस इज, इफ यू सी दिस इक्वेशन इज फोर्थ ऑर्डर इन ओमेगा स्क्वायर. नो सॉरी, इन ओमेगा, मतलब जो ओमेगा है इसका ऑर्डर आएगा फोर, है ना. देखो टू यहाँ पे है और स्क्वायर यहाँ पे है, अगर आप इसको खोलेंगे तो आपको ओमेगा मिलेगा एज ओमेगा रेज टू पावर फोर, लेकिन उसमें दो नेगेटिव सॉल्यूशंस होंगे. तो बिकॉज नेगेटिव इज नॉट परमिसिबल, नेगेटिव फ्रीक्वेंसी इज नॉट परमिसिबल, सो वी सीक ओनली टू सॉल्यूशंस दैट आर पॉजिटिव. तो लेट्स सी व्हाट आर दे. तो एक आएगा ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू के बाई एम, और दूसरा आएगा ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू थ्री के बाई एम. अगर आप देखोगे ओमेगा यहाँ से भी आएगा, दो आएंगे दो वैल्यू ओमेगा के, ओमेगा इक्वल टू प्लस माइनस अंडर रूट के बाय एम एंड ओमेगा इक्वल टू प्लस माइनस अंडर रूट थ्री के बाय एम, लेकिन माइनस का हमारे पास कोई फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है. सो वी विल कीप दिस सॉल्यूशंस के बाय एम एंड थ्री के बाय एम, विच मीन्स ओमेगा जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, या इसको हम बोलते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी. जो हमने फ्रीक्वेंसीज फाइंड कर ली वो क्या है, एक तो है अंडर रूट के बाय एम, दूसरा है अंडर रूट थ्री के बाय एम. तो इसका मतलब ये नहीं हो गया कि मास m1 की फ्रीक्वेंसी है अंडर रूट के बाय एम और मास m2 की है शायद 3 के बाय एम. सो इट जस्ट मींस द फ्रीक्वेंसी दैट वी हैव फाउंड हैज टू वैल्यूज व्हिच कोरेस्पोंड्स टू ओमेगा 1 इक्वल टू दिस एंड ओमेगा 2 इक्वल टू अंडर रूट 3 के बाय एम. सो दीज आर कॉल्ड फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज. सो दीज आर कॉल्ड फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज. तो ये हमारे
दो फ्रीक्वेंसीज आ गई। सो इन जनरल एक्चुअली हम कह सकते हैं कि जो दो टू डिग्रीज ऑफ फ्रीडम सिस्टम है उसके पास दो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज होती है। इसी तरह अगर आपके पास 3 डिग्री का फ्रीडम सिस्टम होगा तो उसके लिए आप मैट्रिक्स जब सॉल्व करोगे ना तो वो बन जाएगी 3x3 मैट्रिक्स और उसका डिटर्मिनेंट भी 3x3 मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट होगा, तो आपको 3 फ्रीक्वेंसीज मिल जाएंगी। सो दिस इज अ जनरलाइजेशन। इन जनरल इफ यू हैव nth डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम जिसके पास सपोज n मासेस है, n हो सकता है 15 भी 16 भी जितना भी, तो इन दैट केस यू विल हैव n फ्रीक्वेंसीज, n फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज। सो व्हाट डज दिस मीन, तो हम आगे देखेंगे, बट फर्स्ट अंडरस्टैंड दिस थिंग दैट द फ्रीक्वेंसीज फॉर टू फ्रीक्वेंसीज फॉर अ 2 डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम है। तो हमारे केस में जब हमने सी यू हैव टू कीप वन थिंग इनटू कंसीडरेशन ऑलवेज, हमने स्टिफनेस ले ली इक्वल, इसीलिए हमारी दो फ्रीक्वेंसीज आ गई अंडर रूट के बाय एम एंड अंडर रूट 3 के बाय एम। अगर वो डिफरेंट आती ना तब भी वो दो ही आती, लेकिन उनका यहाँ पे शायद मुख्तलिफ वैल्यू होता, अंडर रूट के बाय एम और ओमेगा 2 जो है 3 के बाय एम वो मुख्तलिफ होता, बट इन आवर केस ओमेगा 1 टर्न्स आउट टू बी अंडर रूट के बाय एम एंड ओमेगा 2 टू बी अंडर रूट 3 के बाय एम। सो दीज आर कॉल्ड फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज। सो आई हैव जस्ट सेड दैट द 2 डिग्रीज ऑफ फ्रीडम सिस्टम हैज 2 फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज ना, या सो अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है जब हमने ओमेगा 1 का वैल्यू निकाला ना, सो वी विल पुट ओमेगा 1 बैक इन आवर मैट्रिक्स एंड सी x1 का क्या वैल्यू आएगा, सो दैट विल बी द आइगन वेक्टर ऑफ दैट मैट्रिक्स। ओमेगा 1 जो है हमारा, दिस इज द आइगन वैल्यू, तो कॉरेस्पॉन्डिंग टू एवरी आइगन वैल्यू वी हैव एन आइगन वेक्टर एंड दैट हैज टू बी ऑब्टेन्ड फ्रॉम सॉल्विंग द मैट्रिक्स इक्वेशन एग्जैक्टली। तो मैं आपको आगे बता दिखा दूंगा मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पे, कॉरेस्पॉन्डिंग टू दीज फ्रीक्वेंसीज, ये जो दो फ्रीक्वेंसीज है ओमेगा 1 और ओमेगा 2। सी यू डोंट हैव टू अंडरस्टैंड एनीथिंग फिजिकली येट, फिजिकली आपको कुछ नहीं करना, यू जस्ट हैव टू अंडरस्टैंड द मैथमेटिक्स बिहाइंड इट अंटिल नाउ, ठीक है ना। तो मैं बता रहा हूँ कॉरेस्पॉन्डिंग टू द फ्रीक्वेंसी जो आइगन वैल्यू है, इसको हम बोलते हैं ना आइगन वैल्यू इस फ्रीक्वेंसी जो दो निकले, तो हम फाइंड करेंगे आइगन वैक्टर फ्रॉम इक्वेशन 2। इक्वेशन 2 कहाँ है, इक्वेशन 2 इज दिस, सी दिस इज द इक्वेशन 2, ये जो इक्वेशन 2 है ना मैट्रिक्स फॉर्म में, ये दो इक्वेशन है यहाँ पे अंदर, तो हम यहाँ पे ओमेगा को वैल्यू देंगे पहली बार अंडर रूट के बाय एम और दूसरी बार, और उस वक्त फाइंड करेंगे x1 और x2, फिर दूसरी बार देंगे अंडर रूट 3 के बाय एम और उस वक्त फाइंड करेंगे x1 और x2 और देखेंगे वो क्या किसके बराबर आएगा। और जब हम ओमेगा 1 को देंगे अंडर रूट के बाय एम यानी पहला ओमेगा 1 जब हम देंगे, उस वक्त जो x1 और x2 निकलेगा वो वेक्टर है ना, दैट इज कॉल्ड द आइगन वेक्टर, है ना, हम उसको अभी तक आइगन वेक्टर ही कहेंगे। लेट्स सी, आसान है, कुछ ज्यादा मुश्किल काम है वो मैंने यहाँ पे किया है एक्चुअली। सो लेट्स कॉरेस्पॉन्डिंग टू द फ्रीक्वेंसीज फाइंड द आइगन वेक्टर्स फ्रॉम इक्वेशन 2। तो पहले हम पुट करेंगे ओमेगा 1 अंडर रूट के बाय एम, तो ओमेगा 1 स्क्वायर किसके बराबर आएगा, के बाय एम, क्योंकि यहाँ पे ऊपर इक्वेशन में था ना यहाँ पे एम ओमेगा 1 ओमेगा स्क्वायर, तो अब हम ओमेगा 1 स्क्वायर को पुट करेंगे इसको आप लिख सकते हो खोल के, वो आएगा के इंटू एक्स वन माइनस दिस, ये मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन पता होना चाहिए ना आपको, के इंटू एक्स वन माइनस के इंटू एक्स टू, वो बन गई एक इक्वेशन, ये लिखा मैंने के इंटू एक्स वन माइनस के इंटू एक्स टू इक्वल टू जीरो, है ना, राइट साइड में है जीरो। सिमिलरली दूसरी बन गई माइनस के इंटू एक्स वन प्लस के इंटू एक्स टू इक्वल टू जीरो। तो ये जो दो इक्वेशन है ऊपर, 3 और 4 जो इक्वेशन है, इससे आपको मिल जाएगा एक्स वन इक्वल टू एक्स टू। तो इसका मतलब हुआ द आइगन वेक्टर x1 x2, एक्चुअली ये एक ही वेक्टर है, x1 x2 इज अ सिंगल वेक्टर, है ना, तो x1 x2 इज नॉट आर नॉट टू इंडिपेंडेंट वेक्टर, दे आर जस्ट वन वेक्टर। तो इन दिस केस हमें क्या निकला, x1 बराबर निकला x2 के, ठीक है ना। तो ये देखो आप x1 इक्वल टू x2, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हुआ कि x1 और x2 का कोई वैल्यू आ जाएगा, जो x1 और x2 का पर्टिकुलर वैल्यू है दैट विल डिपेंड अपॉन इनिशियल कंडीशन, तो हम देखेंगे आगे, बट यहाँ पे आपको देखना है कि x1 आ गया बराबर x2 के, जो ये आइगन वेक्टर था
दिस इज रिलेटेड। तो इस इक्वेशन से जब आपने इसको आइगन वैल्यूज पुट किए तो आपको इक्वेशन होती है एक्स वन इक्वल टू एक्स टू। सो लेट्स सी व्हाट डज इट मीन। सो इट मीन्स जो फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन है, ओमेगा वन फ्रीक्वेंसी के लिए जो दो एम्पलीट्यूड है एक्स वन और एक्स टू इन द सोल्यूशन, जो हमने पहले सोल्यूशन एज्यूम किया था, ये एक्स वन और एक्स टू जो है ना वो ये है एक्स आई एम्पलीट्यूड है ना। तो इन द सोल्यूशन एक्स आई टी इक्वल टू एक्स आई कॉस ओमेगा टी प्लस फाइव, मैंने इसको एक्स आई इसलिए लिखा क्योंकि पहले है एक्स वन फिर आएगा एक्स टू। तो ये दो इक्वेशन है एक्स वन टी एक्स वन कॉस ओमेगा टी प्लस फाइव और एक्स टू टी एक्स टू कॉस ओमेगा टी प्लस फाइव। तो अब जब मैंने ओमेगा वन निकाला उसके कॉरेस्पॉन्डिंग मुझे निकला एक्स वन और एक्स टू बराबर, मतलब एक्स वन और इसका क्या मतलब हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि जो फ्रीक्वेंसी है ओमेगा वन, जो फ्रीक्वेंसी है ओमेगा वन उस वक्त जो एम्पलीट्यूड है ना इसका मासिस का एक्स वन मास वन का और एक्स टू मास टू का वो बराबर होगा है ना। तो अगर आपकी फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन है, सपोज यू एक्साइट फ्रीक्वेंसी ऑफ ओमेगा वन विच इज इक्वल टू के बाय एम, देन योर एक्स वन शुड बी इक्वल टू एक्स ऑलवेज। सो दिस इज कॉल्ड द फर्स्ट मूड, फर्स्ट फंडामेंटल मूड ऑफ द वाइब्रेटरी सिस्टम ऑफ द टू डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम। तो जो ये एम्पलीट्यूड से एक्स वन और एक्स टू इनको हम बोलते हैं मोडल वैक्टर्स, इनको हम बोलते हैं मोडल वैक्टर्स या एम्पलीट्यूड। सो दे आर रिप्रेजेंटेड बाई एक्स वन वन एंड एक्स टू वन। ये यहाँ पे रेज्ड पावर नहीं है, ये यहाँ पे सबस्क्रिप्ट है ना, सुपरस्क्रिप्ट जस्ट टू रिप्रेजेंट। तो इसका मतलब हो गया ओमेगा वन के लिए, यानी इसको ओमेगा वन जब हम फ्रीक्वेंसी देंगे ना, सपोज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द सिस्टम इज एज ओमेगा वन जो कि हमें निकला अंडर रूट के बाय, तो उस वक्त जो एम्पलीट्यूड होगा ना मास वन का वो होगा एक्स वन वन, और जो मास एम टू का होगा वो होगा एक्स टू वन। इसका मतलब ये हो गया जो मासेज एम वन और एम टू है वो वाइब्रेट, वो मतलब दोनों मोशन में होंगे, तो दोनों का एम्पलीट्यूड होगा ना कुछ, तो दोनों का जो एम्पलीट्यूड होगा वो बराबर होगा जो हमें ऊपर निकला, और उसको हम बोलते हैं उस एम्पलीट्यूड को मॉडल वेक्टर, क्योंकि वो आइगन वेक्टर था ना उसको हम मॉडल वेक्टर बोलेंगे। और यहाँ पे मैंने इसको वन और वन दोनों में इसलिए लिखा क्योंकि दिस इज ट्रू फॉर फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन विच इज कॉल्ड मोड वन। इसी तरह जो दूसरा मोड होगा वो होगा अंडर रूट थ्री के बाई एम के लिए, वो होगा दूसरा मूड, इनको हम बोलते हैं मूड्स, मूड्स ऑफ द वाइब्रेशन। आगे बता दूंगा मैं मूड्स क्या होते हैं, बट यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे this is very tricky but you have to understand it and if you have any doubt you should call me. So in this case I am saying jab humne omega 1 ko de diya frequency, jab humne omega 1 di to wahan se hame modal vector mila x1 equal to x2. iska matlab ye nahi hoga ki x1 aur x2 ka kuch value hoga 3 ya 4 jo bhi hoga but wo equal hoga. ab kitna hoga magnitude wo initial condition pe depend karega, wo main bata dunga kyun, but aapko ye samajhna hai कि जो x1 है और जो x2 है तो वो है एम्पलीट्यूड ऑफ मास m1 और मास m2 एंड दे आर इक्वल फॉर फर्स्ट फंडामेंटल मूड। जो एम्पलीट्यूड है दैट इज इक्वल फॉर द फर्स्ट फंडामेंटल मूड, और इसीलिए मैंने दोनों एम्पलीट्यूड को जो दो मासेस है उनके जो दो एम्पलीट्यूड है मूड वन के लिए उनको मैंने लिखा x1 वन और x2 वन। बस इतना ही था मूड वन के लिए। तो इसका मतलब हो गया हमारे पास जो सिस्टम है उसकी दो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, एक है ओमेगा वन और दूसरा ओमेगा टू। अब ओमेगा वन जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है उस मोड में आपको एम्पलीट्यूड होता है बराबर हमेशा सिस्टम का, मतलब जो सिस्टम है हमारे पास है, हमारे पास उसका जो एम्पलीट्यूड है मास एम वन और मास एम टू का वो होगा इक्वल फॉर फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन। अच्छा अब अगर हम फ्रीक्वेंसी देंगे ओमेगा टू तो कॉरेस्पॉन्डिंगली ओमेगा टू स्क्वायर आएगा ना थ्री के बाय हम एम, तो अब हमने इस ओमेगा टू को देना है अगेन उसी इक्वेशन में जो ऊपर वाली इक्वेशन थी ना इक्वेशन टू, यहाँ यहाँ पे आपको देना है, अब यहाँ पे सॉरी कहाँ गया, हाँ यहाँ पे ये जो इक्वेशन टू है यहाँ पे अब आपको देना है ओमेगा का वैल्यू अब थ्री के अंडर रूट थ्री के बाई एम, तो ओमेगा स्क्वायर आएगा थ्री के बाई एम। तो जब आप इसको थ्री के बाई एम देंगे क्योंकि ओमेगा का दूसरा वैल्यू निकला था अंडर रूट थ्री के बाई एम, तो उस वक्त क्या आएगा एक्स वन और एक्स टू बराबर वो भी आपको देखना है।
तो वो होगा आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू द आइगन वैल्यू ओमेगा टू, दैट विल बी द आइगन वेक्टर कॉरेस्पॉन्डिंग टू द ओमेगा टू, कौन एक्स वन और एक्स टू का जो वैल्यू वहां से आएगा। लेट्स सी, तो उस वक्त आपको मिलेगा, सिंपल है वो, कुछ नहीं है, जस्ट आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, अदरवाइज टू इट्स टू इजी, बट इट इज अ बिट ट्रिकी, आई हैव टू कंसीडर दैट। तो लेट्स सी कॉरेस्पॉन्डिंग टू दिस आइगन वैक्टर इक्वेशन जब हम आप सॉल्व करेंगे ना, तो वहां से आपको मिलेगा जिस तरह ऊपर मिला एक्स वन एक्स टू के बराबर, यहां मिलेगा आपको एक्स वन और एक्स टू बराबर है, बट दे आर नेगेटिव ऑफ ईच अदर। इसको हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, अब एक्स वन इन मूड टू है ना, ये फ्रीक्वेंसी टू के लिए था, ऊपर वाला जो सुपर स्क्रिप्ट है दैट रिप्रेजेंट्स मूड टू, ये स्क्वायर नहीं है, शुड बी इक्वल टू माइनस एक्स टू ऑफ टू, मैंने इसको थोड़ा यहाँ लिखा था बट यहाँ पे ये स्क्वायर नहीं है, कीप दिस इनटू कंसिडरेशन। इसका मतलब हो गया जो एक्स वन है यानी एम्पलीट्यूड ऑफ मास एम वन इन सेकंड मूड, दैट शुड बी इक्वल टू द नेगेटिव ऑफ द एम्पलीट्यूड ऑफ मास एम टू इन द सेकंड मूड। तो अब इसका मतलब क्या हो गया, जो हमारा सिस्टम था उसके पास दो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज है, एक फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी निकली के बाय एम और दूसरी निकली अंडर रूट थ्री के बाय एम, एक निकली अंडर रूट के बाय एम दूसरी अंडर रूट थ्री। पहली जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी थी उसके लिए एम्पलीट्यूड दोनों के बराबर निकले, मासेस जो दो थे उनके एम्पलीट्यूड दोनों के बराबर और एक ही फेज में। दूसरी जो फ्रीक्वेंसी है वहां जो हमारा एम्पलीट्यूड निकला जिसको हम आइगन वेक्टर कहते हैं, तो वो एक दूसरे के दे आर अपोजिट टू ईच अदर, और वी कैन से दे हैव इक्वल मैग्नीट्यूड्स बट अपोजिट टू ईच अदर। तो ये हो गया हमारा सिस्टम का डिस्क्रिप्शन। अब हमारा सिस्टम कैसे बिहेव करेगा, अंटिल नाउ हमने तो सिर्फ मैथ किया, अब हमने बताया ही नहीं सिस्टम कैसे हमारा बिहेव करेगा। सी व्हाट हैपेंस इन दिस डिस्क्रीट प्रॉब्लम, इनको बोलते हैं डिस्क्रीट प्रॉब्लम, डिस्क्रीट इसलिए बिकॉज मास एम वन अलग है और मास एम टू अलग है, दोनों दो डिग्रीज ऑफ फ्रीडम है। तो इसका मतलब ये हो गया व्हाट हैपेंस एक्चुअली, जो आपका हाँ यहाँ पे मैं पहले ये बता दूंगा। सो सी, तो होता क्या है एक्चुअली, जो आपका सिस्टम है तो अगर आप उसको एक पर्टिकुलर सेट ऑफ इनिशियल कंडीशंस दोगे ना, तो आपको जो सिस्टम है वो आपको वाइब्रेट करेगा इन वन मूड ऑनली। मतलब सपोज आप उसको ऐसे इनिशियल कंडीशंस दोगे जिससे वो सिर्फ पहले मूड में, मतलब जो पहला मूड है जिसमें फ्रीक्वेंसी है अंडर रूट के बाय एम और जिसमें एम्पलीट्यूड इक्वल है, उसमें वो वाइब्रेट करेगा, लेकिन आपको उसके लिए एक पर्टिकुलर सेट ऑफ इनिशियल कंडीशंस देनी है। इनिशियल कंडीशंस अच्छा कौन सी इनिशियल कंडीशंस देनी है वो भी मैं आपको बता दूंगा एक पर्टिकुलर मूड को एक्साइट करने। इसी तरह अगर आपको सिस्टम है जिसको आप दोगे इस तरह इनिशियल कंडीशंस, तो उसका सेकंड मूड एक्साइट हो जाएगा। सेकंड मूड एक्साइट होने का मतलब ये हो गया उस वक्त फ्रीक्वेंसी होगी अंडर रूट थ्री के बाय एम, और उस वक्त जो एम्पलीट्यूड्स होंगे मासेस के वो तो इक्वल होंगे बट दे विल बी अपोजिट टू ईच अदर, विच मीन्स द सिस्टम विल बी, जब एक मास का एक्सट्रीम पोजिशन आ जाएगा राइट में, दूसरा मास हमारा होगा लेफ्ट में एक्सट्रीम पोजिशन, क्यों वो एक दूसरे के नेगेटिव है सेकंड मूड में। तो इसी तरह मैं अब लिखूंगा, अगर आपके पास ओमेगा वन है अंडर रूट के बाय एम यानी जो आपका फर्स्ट फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है यानी जो फर्स्ट आइगन वैल्यू है, उसके कॉरेस्पॉन्डिंग आप लिख सकते हो एक्स आई इन वन, वन मीन्स इन मूड वन, शुड बी इक्वल टू एक्स आई इन मूड वन कॉस ऑफ अंडर रूट के बाय एम टी प्लस फाइव, क्योंकि फ्रीक्वेंसी है अंडर रूट के बाय एम। तो ये जो ऊपर वाली इक्वेशन है यानी जो जो ये है, दिस इज दीज आर टू इक्वेशन, आई इज फॉर वन एंड फॉर टू, तो मैं लिखूंगा एक्स वन टी इक्वल टू एक्स वन वन कॉस ओमेगा टी प्लस फाइव एंड एक्स टू टी इक्वल टू एक्स टू वन कॉस ओमेगा वन टी प्लस फाइव। सो दिस इज द सोल्यूशन कॉरेस्पॉन्डिंग टू द फर्स्ट फंडामेंटल, कौन ये जो ये दो इक्वेशन है, हो गए ना सोल्यूशन है ना, यही रेस्पॉन्स ऑफ द सिस्टम, रेस्पॉन्स ऑफ द सिस्टम वेन इट इज डिस्टर्ब्ड एक्सटर्नली, when a set a particular set of initial conditions is given. So, but this is true for mode 1. ये जो x1 है और x2 है यहाँ पे, this is true for mode 1. और mode 1 के लिए हमने देखा जो ये amplitude है x1 of 1 and x2 of 1, they should be equal. ये निकला ना हमने ऊपर. अब इनका value क्या होगा वो हमें पता नहीं है, वो आगे पता चल जाएगा जब हम initial conditions को fully define करें. मैंने अभी तक initial conditions define ही नहीं की कहीं पे, कि actually नहीं की. तो
इसी तरह अगर आपके पास अब फ्रीक्वेंसी सेकंड मूड की होगी, ये सेकंड मूड की फ्रीक्वेंसी कहाँ आएगी, कहाँ से आएगी, आप कह सकते हो ये सेकंड मूड से कहाँ आ गया, फर्स्ट मूड कहाँ से आ गया। एक्चुअली फर्स्ट मूड आएगा जब आप उसको एक पर्टिकुलर सेट ऑफ सर्कमस्टेंसेस में दो। इसी तरह अगर आप दूसरे पर्टिकुलर, पर्टिकुलर मतलब हो गया एक ही, वो डेफिनेट होंगे तो वो आर्बिट्री नहीं होंगे, वो डेफिनेट होंगे। इसी तरह अगर आप दूसरे एक पर्टिकुलर इनिशियल कंडीशन दोगे उस वक्त क्या होगा, उस वक्त सेकंड मूड सपोज एक्स आई होगा तो सोल्यूशन विल बी गिवन बाय एक्स आई इन सेकंड मूड। यहाँ पे मैंने टू लिखा, इसका मतलब होगा सेकंड मूड, ये जो टू है ना ये दिस इज सेकंड मूड, तो उस वक्त सोल्यूशन होगा एक्स वन टी एक्स वन इन सेकंड मूड कॉस ऑफ ओमेगा टू टी प्लस फाइव एक्स ऑफ टू टी इक्वल एक्स टू इन मूड टू कॉस ऑफ ओमेगा टू टी प्लस फाइव। मतलब सी चाहे पहला मूड हो या दूसरा मूड हो, जो मास है m1 और m2 है वो दोनों में वाइब्रेट करेंगे, बट वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे वाइब्रेट करेंगे। अगर एक मूड एक्साइट होगा, सपोज मैं इस वक्त सेकंड मूड को एक्साइट कर रहा हूँ, अब आप कहोगे सेकंड मूड को कैसे एक्साइट करोगे, मैं एक पर्टिकुलर इनिशियल कंडीशन दूंगा जिससे सिर्फ सेकंड मूड एक्साइट होगा, उस वक्त कुछ नहीं होगा, सिर्फ एक ये वाली मोशन होगी। अगर मैं यही सेकंड मूड एक्साइट करूँगा वो कैसे करूंगा, एक पर्टिकुलर सेट ऑफ इनिशियल कंडीशन को देखिए, सोल्यूशन होगा एक्स वन टी इन सेकंड मूड एक्स वन ऑफ टू। अब हमने सेकंड मूड में क्या देखा, जो एक्स वन एम्पलीट्यूड ऑफ मास एम वन दैट शुड बी इक्वल टू नेगेटिव ऑफ द मास एम टू, बट दे आर इक्वल। मतलब ये हो गया, अगर सपोज मास एम वन का एम्पलीट्यूड है 2 mm, तो इसका मतलब हो गया दे विल बी आउट ऑफ फेज बाय 180 degrees। इसका मतलब ये हो गया जो आपका मास m1 है अगर वो 2 mm राइट जाता है, उस वक्त जो मास m2 होगा वो 2 mm लेफ्ट में गया होगा। इसी तरह अगर वो 1 mm राइट में गया तो मास m2 जाएगा 1 mm लेफ्ट में सेकंड मूड में। फर्स्ट मूड में क्या होता, अगर 1 mm राइट में जाएगा मास m2, 1 mm राइट में जाएगा m1 भी, और अगर 1 mm लेफ्ट में जाएगा मास m1, 1 mm लेफ्ट में जाएगा मास m2 भी फर्स्ट मूड में। सेकंड मूड में क्या होगा, उल्टा अपोजिट, इक्वल तो होंगे लेकिन अपोजिट में, एक पर्टिकुलर पोजीशन पे अगर मास m1 लेफ्ट में होगा उसी पोजीशन पे मास m2 राइट पे और उतने ही डिस्टेंस से। तो इन दो मूड्स को जिसमें हमारा ओमेगा 1 और ओमेगा 2 है, इनको हम बोलते हैं फंडामेंटल मूड्स, इनको हम बोलते हैं फंडामेंटल मूड्स। तो मैंने लिखा फॉर अ पर्टिकुलर इनिशियल कंडीशन वन ऑफ दिस मूड्स कैन बी एक्साइटेड इंडिपेंडेंट, इसका मतलब ये हो गया अगर आप एक पर्टिकुलर एक सपोज आप दोगे, आप सी दैट इनिशियल कंडीशन कैन बी, मैं आपको आगे दिखा दूंगा, बट मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप एक पर्टिकुलर इनिशियल कंडीशन दोगे आप एक ही मूड को एक्साइट कर सकते हो। लेकिन सपोज आपने एक जनरल सेट ऑफ इनिशियल कंडीशन दी, सी दिस इज द मोस्ट जनरल प्रॉब्लम नाउ, अगर आप सपोज एक जनरल इनिशियल कंडीशन दोगे तो रेस्पॉन्स ऑफ द सिस्टम विल बी सम ऑफ बोथ द मूड्स, रेस्पॉन्स होगा सम ऑफ द बोथ द मूड। उस वक्त कोई मूड मतलब इंडिपेंडेंटली एक्साइट नहीं होगा, उस वक्त दो मूड्स के कॉम्बिनेशन एक्साइट होंगे। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया फॉर एग्जाम्पल आप एक जनरल सेट ऑफ इनिशियल कंडीशन दे दी लाइक दिस, आपने मास एम वन को टेस्ट दिए जो है ना इनिशियली, मतलब जब जीरो था, जब आपका मास जो सुप्रीम मास सिस्टम है 2 degree ऑफ फ्रीडम सिस्टम वो इक्विलिब्रियम में है, सपोज आपने मान लो उस वक्त दी इनिशियल कंडीशन एक, पहले आपने एक्स वन को डिस्टर्ब किया बाय 2 mm, उसी वक्त आपने एक्स जीरो पे ना एक ही टाइम पे जीरो टाइम पे आपने मास एम टू को डिस्टर्ब किया बाय 3 mm राइट में, दोनों एक को 2 mm दूसरे को 3 mm, और वेलोसिटी दे दी एक्स वन को उसी वक्त इनिशियली 2 meter per second, और उसी वक्त दे दी वेलोसिटी मास एम टू को 4 meter per second टू द राइट है ना, ये पॉजिटिव है इसका मतलब राइट में। तो द सोल्यूशन जो रेस्पॉन्स होगा ना अब, मतलब जो रेस्पॉन्स होगा अब मास रेस्पॉन्स ये हो गया मास m1 और m2 कैसे बिहेव करेंगे, उनका टाइम डिपेंडेंट क्या, टाइम डिपेंडेंस क्या होगी, तो उस वक्त आपको रेस्पॉन्स देखना है एज द सम ऑफ फर्स्ट एंड सेकंड मूड्स। ये देखो एक्स वन वन फर्स्ट मूड में क्या रेस्पॉन्स है, कॉस ऑफ ओमेगा वन, ओमेगा वन किसके बराबर है यहाँ पे है अंडर रूट के बाय ओमेगा वन टी प्लस फाइव प्लस एक्स वन टू कॉस ओमेगा टू टी प्लस फाइव है ना। तो दिस इज हाउ द सिस्टम बिहेव्स फॉर अ जनरल सेट ऑफ इनिशियल कंडीशन। मैंने बोला था एक पर्टिकुलर कंडीशन के लिए आपको एक ही मूड एक्साइट होगा, लेकिन अगर जनरल इनिशियल कंडीशन होगी तो दोनों
मूड्स एक्साइट होंगे, लेकिन दोनों मूड्स एक्साइट नहीं होंगे, दो मूड्स की कॉम्बिनेशन एक्साइट होंगे. द रेस्पॉन्स विल बी गिवन बाय द सम ऑफ द टू मूड्स. ठीक है ना? तो इसी तरह एक्स टू आएगा बराबर फिर उसको एक्स टू इन मूड वन कॉस ऑफ ओमेगा वन टी प्लस फाइव वन, एक्स टू टू कॉस ऑफ ओमेगा टू टी प्लस फाइव वन. अब यहाँ पे एक्स वन वन हो गया, मूड वन में क्या एम्पलीट्यूड है, एक्स वन टू क्या हो गया, मूड टू में क्या एम्पलीट्यूड है, किसका, मास एम वन का, वन जो नीचे सबस्क्रिप्ट है दैट रेफर्स, जो ऊपर है दैट रेफर्स टू मूड, कौन सा मूड है. तो ये देखो एक्स वन वन मीन्स एम्पलीट्यूड इन एम्पलीट्यूड ऑफ मास एम वन इन मूड वन, एक्स वन टू मीन्स एम्पलीट्यूड ऑफ मास एम वन इन मूड टू. इसी तरह एक्स टू वन मीन्स एम्पलीट्यूड ऑफ मास एम टू इन मूड वन, एक्स टू टू मीन्स एम्पलीट्यूड ऑफ मास एम टू इन मूड टू. तो मैंने कहा दिस विल बी गिवन बाय द सुपरपोजिशन और द एडिशन ऑफ दिस टू टू सॉल्यूशंस, है ना. सो लेट्स नाउ सी कि अब किस में हमें एक ही मूड एक्साइट होगा. लेट्स सी, सपोज आपके पास इनिशियल कंडीशन है सच दैट एक ही मूड एक्साइट होगा, वो कंडीशन होगी वो मैं बता दूं. ये है सच, मतलब जब एक ही मूड एक्साइट होगा, अगर आप एक्स वन जीरो, अगर आपने इनिशियली दोनों मासेस को 2 mm से फॉर एग्जाम्पल डिस्टर्ब किया, आपने एम वन को हाथ से ही खींचो, स्प्रिंग मास सिस्टम को हाथ से खींचा राइट साइड में 2 mm, एक्स वन को भी, मास एम वन को भी और मास एम को, दोनों को 2 mm 2 mm खींचा और दोनों को इनिशियली कोई वेलोसिटी नहीं दे दी, जीरो वेलोसिटी दे दी, फिर छोड़ दिया दोनों मासेस को वाइब्रेट होने के लिए, होंगे ना वो वाइब्रेट दोनों मासेस, क्योंकि डैम्पिंग नहीं है और फ्रिक्शन भी हमने जीरो मान, तो उस वक्त क्या होगा, आपका मूड वन एक्साइट होगा, उस वक्त होगा आपका मूड वन एक्साइट ऑनली. उस वक्त जो सोल्यूशन होगा दैट विल बी गिवन बाय एक्स वन टी, एक्स वन वन कॉस ऑफ ओमेगा वन टी. मैंने यहाँ पे फाई नहीं लिखा, दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट बिकॉज फेज एंगल वहां पे नहीं होगा, सो लेट्स फॉरगेट, यहाँ पे मैंने फाई नहीं लिखा, दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट. इसी तरह मैंने लिखा एक्स टू टी इक्वल टू एक्स टू वन कॉस ऑफ ओमेगा वन, मतलब जो दोनों मासेस है दे विल वाइब्रेट विद द सेम फ्रिक्वेंसी विच इज द फंडामेंटल फर्स्ट मूड, फर्स्ट फंडामेंटल मूड ओमेगा वन इक्वल टू अंडर रूट थ्री के, थ्री अंडर रूट के बाय एम नॉट थ्री के बाय, और जो दोनों मासेस है उनका एम्पलीट्यूड हमेशा सेम रहेगा, दिस इज द फर्स्ट मूड. और ये कब होगा, जब आप ये ऐसे इनिशियल कंडीशंस दोगे, उस वक्त सिर्फ पहला मूड एक्सेप्ट होगा. तो इसको हम आपको फर्स्ट मूड बोलते हैं, जो एक्स वन टी एज गिवन बाय एक्स वन वन कॉस ओमेगा टू, एक्स टू टी कॉस एक्स टू वन कॉस ओमेगा वन टी. तो हमारे केस में हमने देखा एक्स वन वन इज इक्वल टू एक्स टू वन, उनका एम्पलीट्यूड भी सेम होगा, फ्रीक्वेंसी भी सेम होगी और हमेशा एक ही फेज में होंगे, मतलब जब वो राइट में जाता होगा मास एम वन, एम टू भी राइट में जाता होगा, और जब वो लेफ्ट में जाता होगा एम टू भी मास एम टू भी लेफ्ट में जाता होगा. तो जब ये चीजें होंगी, जब मास एम वन मान लो एम टू के पीछे दौड़ता है और मास एम टू मान लो एम वन के पीछे दौड़ता है, कैसे दौड़ेगा पीछे, जब मास M2 राइट में भागता होगा M1 भी उसके पीछे भागता होगा राइट में, और जब वो स्टॉप करेगा ना एक्सट्रीम पोजीशन पे, मास M2 वो भी एक्सट्रीम पोजीशन पे स्टॉप करेगा, क्योंकि X1 वन और X2 वन हमारे केस में इक्वल है. और ये किस केस में इक्वल है, जब स्टिफनेस इक्वल है, ये चीजें याद रखना, हमने हम सॉल्व करते हैं उसका जिसमें हमने स्टिफनेस को इक्वल रखा है. अब अगर स्टिफनेस इक्वल नहीं होंगी तो द प्रॉब्लम इज सेम बट इट इट चेंज सब इट, तो हम उसी पे ज्यादा फोकस करेंगे. Have to understand the physics behind it. इसका मतलब हो गया जो फर्स्ट फंडामेंटल मोड है जिसको हमने एक्साइट किया by giving it a particular initial conditions. In that mood, the frequency and the amplitude of the both masses are equal. And the frequency is given by under root k by m and the amplitude is given by x1 and x2. x1 और x2. मोड वन, ये वन का मतलब हो गया ऊपर वाला वन का मोड वन. अब एक्स वन आप कहोगे लेकिन यहाँ पे तो वैल्यू ही नहीं है, दो है या तीन है, वो तो आपको वही इनिशियल कंडीशन बताएंगे ना. सपोज यहाँ पे आपने एक्स वन जीरो दिया, एक्स टू जीरो, दो एम एम, तो एक्स वन वन और एक्स टू वन यहाँ पे निकलेंगे दो एम एम, क्योंकि एम्पलीट्यूड तो वही रहेगा ना. ये मैं गैस कर रहा हूँ और मेरी गैस सही है, आगे देख लेंगे ना. सो अबो इज फर्स्ट मोड. अब फर्स्ट मोड में हमने देखा एक्स वन और एक्स टू जो है बराबर है ना, तो मैं दिखा दूंगा ये मोशन कैसे होगी. ये देखो सिंपल हमारा स्प्रिंग मास सिस्टम है,
मान लो इसको मैंने 2 mm राइट खींचा, इसको भी 2 mm राइट खींचा, तो जब मैंने इसको फिर छोड़ दिया तो क्या होगा वो मैं आगे दिखा दूंगा। इसमें ये देखो, ये इसके पीछे भागता है जब ये राइट में जाता है, जो पहला मास है वो दूसरे मास के पीछे जाता है, और जब ये लेफ्ट में जाता होगा ना ये वाला मास, ये इसके पीछे जाता है। तो अब ये पीछे इसके जाता है हमेशा, तो होता क्या है इसमें, इसका मतलब ये हो गया जो आपका मिडिल स्प्रिंग है वो हमेशा अनस्ट्रेच्ड रहेगा, उसमें कोई मतलब उसमें ना कंप्रेशन आएगा ना ही उसमें एक्सटेंशन आएगा, जो आपका बीच वाला स्प्रिंग है ना वो कंफर्टेबल रहेगा, ठीक है ना, उसको हम कंफर्टेबल कहेंगे ना, दैट इज नीदर स्ट्रेच्ड नॉर कंप्रेसिव। ये जो दो स्प्रिंग है ना एंड के, वो तो कंप्रेस भी होंगे और एक्सटेंड भी होंगे, बट जो मिडिल वाला स्प्रिंग है दैट विल रिमेन एज सच इन मूड वन। इस कंडीशन को हम ऐसे दिखाते हैं, दिस इज द मूड वन। ये जो मैंने बीच में एक लाइन डाल ना स्ट्रेट लाइन, इसका मतलब जो बीच वाला स्प्रिंग है दैट नथिंग हैपेंस टू इट, ठीक है ना, सो दैट इज नीदर कंप्रेस्ड नॉर एलोंगेटेड। जो ये वाला, ये स्प्रिंग, ये मान लो ये एक स्प्रिंग, दो स्प्रिंग और तीन स्प्रिंग, ये जो ये वाला स्प्रिंग है ना, ये इसको मैंने लाइन से दिखाना है यहाँ पे, सो इट इज व्हेन इट इज एक्सटेंडेड, जब मान लो इसकी एक्सटेंशन इंक्रीज होती है तो वो वाला वहां से डिक्रीज होता होगा। देखो जब ये एक्सटेंड होता है वो ये जो एंड वाला है वो कंप्रेस हुआ होता है, और जब ये कंप्रेस होता होगा वो एक्सटेंड होता होगा, और लेकिन जो बीच वाला स्प्रिंग है उसको कुछ नहीं होता है, वो बेचारा कंफर्टेबल रहता है हमेशा। सी इट डज नॉट मीन कि जो आपका बीच वाला स्प्रिंग है दैट हैज नो मोशन, इट हैज मोशन। बीच वाला स्प्रिंग है आपका दैट हैज मोशन, एक्चुअली अगर आप देखोगे वो मूव करता है, बट दैट मूव्स विद द मासेस टुगेदर, व्हिच मींस जो मिडिल स्प्रिंग है दैट मूव्स, दैट हैज मोशन बट विदाउट बी इधर बीइंग कंप्रेस्ड और विदाउट इधर बीइंग स्ट्रेच्ड। दिस इज द फिनोमेनन इन द फर्स्ट मूड। इंडीड वी विल सी व्हाट हैपेंस इन द नेक्स्ट मूड, जो सेकंड मूड है, दो ही मूड है ना, तो हम आगे देखेंगे दूसरे मूड में क्या। बट यू हैव टू अंडरस्टैंड इट इज अ बिट ट्रिकी। इसमें हमने पहले एक आइगन वैल्यू प्रॉब्लम को सॉल्व किया जो कि हमें बन गई थी, फिर वहां से आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स निकाले, फिर वहां से जो मूड्स निकले उनको तो हमने बता दिया। जो मूड्स का मतलब ये होता है एक्चुअली, द मोशन ऑफ दिस स्प्रिंग मास सिस्टम कैन बी रिप्रेजेंटेड एज द सम ऑफ दिस टू मूड्स, द जनरल मोशन ऑफ द स्प्रिंग मास सिस्टम विच हैज टू डिग्रीज ऑफ फ्रीडम कैन बी रिप्रेजेंटेड एज अ सम ऑफ टू मूड्स, बट we have the possibility and we have at our disposal the technique in which only a first mood or in which only a second mood can be excited. This is a very important consequence. Main aage bata dunga wo kya consequence, but please understand this is very important. This is the first mood and in this case what happens is ki dono mass wo matlab extreme to matlab phase mein chalte hai, agar wo right mein jata hoga wo right mein jata hoga mass, वो जो बीच वाला स्प्रिंग है वो ना तो कंप्रेस होता है ना एक्सटेंड होता है, लेकिन वो मूव करता है, दैट मूव्स ना, उसकी मोशन होती है। मिडिल स्प्रिंग मैंने लिखा अनस्ट्रेच्ड ऑलवेज, हमेशा वो अनस्ट्रेच्ड रहेगा, कब, फेज वन में। सो वी विल सी व्हाट हैपेंस इन फेज टू, और नॉट फेज वन, यहाँ पे मैंने गलती से फेज लिखा, इट इज एक्चुअली मूड वन। सो लेट्स सी व्हाट हैपेंस इन मूड टू। दो ही मूड होंगे, फिर कोई कहेगा तीसरा मूड कहाँ है, तीसरा मूड नहीं है क्योंकि दो मासेस है, तो दो आइगन वैल्यूज यानी दो फ्रीक्वेंसी, दो आइगन वेक्टर्स यानी दो मोडल वेक्टर्स, ठीक है। सो दिस इज इट, सो आई होप यू विल अंडरस्टैंड इट। सो आई एम नाउ, सो यू गो थ्रू इट, दिस इज जस्ट सिंपल मैथमेटिक्स एंड आई होप यू विल अंडरस्टैंड, बट दिस इज एन ओपन क्वेश्चन, व्हाई द डिटरमिनेंट ऑफ मैट्रिक्स व्हिच हैज टू हैव अ नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन शुड बी जीरो। दिस इज ओपन क्वेश्चन टू यू, what does this matrix represent actually? This represents nothing but the two equations in x1 and x2 in which there is also omega as a variable. So in order for this system to have, in order for these two equations to have a non-trivial solution, the determinant should be equal to zero. Why should it be determinant equal to zero? This is the question. What do we mean by non-trivial solution? नॉन ट्रिवियल हो गया जो जीरो जीरो नहीं होगा, ट्रिवियल होता है जब एक्स वन और एक्स टू जीरो होंगे, उसको हम ट्रिवियल सॉल्यूशन इसलिए बोलते हैं बिकॉज दैट इज आल्सो द वन ऑफ द सॉल्यूशन। अगर आप यहाँ पे एक्स वन जीरो दोगे और एक्स टू जीरो दोगे, दिस इक्वेशन, ये जो दो इक्वेशन बनेंगे ना यहाँ से, इसको ना रो को कॉलम से मल्टीप्लाई करो, इस रो को कॉलम से मल्टीप्लाई करो, बन गई ना दो इक्वेशन, तो उस इक्वेशन का एक्स वन इक्वल टू जीरो और एक्स टू इक्वल टू जीरो दोनों सोल्यूशन है,
एक्स वन जीरो एक्स टू जीरो, बट दैट इज ट्रिवियल बिकॉज दैट डज नॉट गिव एनी इंफॉर्मेशन अबाउट द सिस्टम। बट जीरो जीरो के बगैर और भी सोल्यूशन हो सकता है, और कितने सोल्यूशन हो सकते हैं वो डिपेंड करता है। हमने देखा यहाँ पे दो सोल्यूशन होते हैं, ओमेगा वन के ओमेगा वन और ओमेगा टू, इसीलिए मैं डिटरमिनेंट को जीरो पुट किया। सो दिस इज एन ओपन क्वेश्चन, आई होप यू एंड यू हैव अंडरस्टूड द बेसिक थ्योरी बिहाइंड इट। और मैं आपको इसलिए इसको आइगन वैल्यू प्रॉब्लम में ले आया, इसको आप वैसे भी सॉल्व कर सकते हो बाय सिंपल अलजेब्रा, बट आई हैव प्रेजेंटेड इट एज एन आइगन वैल्यू प्रॉब्लम बिकॉज अब तो आप समझ गए होंगे ये तो दो डिग्री सिस्टम में हुआ ये वाला मामला, कि मतलब इसमें आइगन वैल्यूज मतलब दो आ गए और आइगन वेक्टर दो। अगर इसी तरह तीन वाला सिस्टम है जिसमें तीन मासेस है और चार स्प्रिंग्स है, उस वक्त भी यही होगा, जस्ट क्या होगा मैट्रिक्स का ऑर्डर चेंज होगा। उस वक्त थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स में तीन आइगन वैल्यूज मिलेंगी, तीन मॉडल वेक्टर्स मिलेंगे, बट द सॉल्यूशन विल बी जनरल सॉल्यूशन और द जनरल ट्रेंड विल बी सेम। सो वंस आई डिड दिस, इसका इसका मतलब हो गया हमने तो दो डिग्री फ्रीडम सिस्टम पढ़ा, लेकिन उसके साथ हमने थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम भी पढ़ लिया, चार डिग्री। दैट इज व्हाई आई प्रेजेंटेड इट एज एन आइगन वैल्यू प्रॉब्लम। दिस इज द पर्पस ऑफ जनरलाइजिंग द थिंग्स, है ना, प्रेजेंटेड इन द मैथमेटिकल वे। आई होप द नेक्स्ट थिंग विल बी इन द नेक्स्ट क्लास। थैंक यू एंड बाय।